तो गाइस बेसिक वर्क के लिए बहुत ही अच्छा पीसी आने वाला है, और जो कि हम बताने जा रहा है क्या क्या हमने इसमें यूज किया, क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, जो कि i7 का इंटेल का प्रोसेसर है, इसके अंदर में i7 इंटेल का प्रोसेसर है। मदरबोर्ड की जो बात करें S61 Zebronics की मदरबोर्ड होने वाला है। रैम की जो बात करते हैं 16 GB सैमसंग की रैम है इसके अंदर। SSD की जो बात करें 256 GB SSD है, साथ में ग्राफिक्स कार्ड 2 GB का ग्राफिक्स कार्ड है, और साथ में पावर सप्लाई है ये RGB के साथ में, साथ में 4 पंखे वाला कैबिनेट है। इसका जो प्राइस है मात्र 14,000 प्राइस में। आप लोगों को यदि इस टाइप का पीसी चाहिए तो अपना ले जाओ 102 विशाल 95 नेहरू प्लेस।